अभी कुछ महीने पहले 1-2 महीने पहले यूपी में एक बहुत बड़ा घोटाला उजागर हुआ है, कॉफ़ सिरप घोटाला। कॉफ़ सिरप जो होता है, खाँसी की दवा जिसको कहेंगे हिंदी में, उसमें एक नशीला पदार्थ मिलाया जाता है, कोडीन नाम का नशा मिलाया जाता है और बहुत सारे लोग कॉफ़ सिरप को, खाँसी की दवा को दारू के रूप में इस्तेमाल करते हैं। और यूपी में बहुत बड़ा एक माफिया है जो कॉफ़ सिरप बनाता है और उसकी तस्करी करता है। बांग्लादेश तक तस्करी होती है, नेपाल तक तस्करी होती है, हिंदुस्तान के अंदर तो खैर होती ही होती है।